नमस्ते, मैं आरती कुलकर्णी गणपुले। सबसे पहले मैं साउंड ऑफ सोल्स के प्रेसिडेंट डॉक्टर रंजन कुमार और वाइस प्रेसिडेंट संगीता मैम को धन्यवाद कहना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म पे वादन करने का मौका दिया, इसलिए थैंक यू सो मच। मैं आज आपके सामने ताल तीन ताल में वादन करूँगी। उसमें परंपरागत पेशकार, कुछ कायदे, रेला और कुछ बंदिशें वादन करके समाप्त करूँगी। थैंक यू।
धा तक धा ते ट क ता ध ध तक धा ध ध तक धा ध ध तक धा धन्यवाद। साउथ ऑफ सोल्स टीम मेंबर्स के लिए थैंक यू सो मच।